press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. नमस्कार प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड में जो एनटीपीसी की भर्ती निकली हुई है, यानी कि नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज की जो भर्ती निकली हुई है, जिसमें ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट पदों के लिए आवेदन मांगे गए थे। तो उसके लिए फर्स्ट स्टेज की हम आपके लिए बुक लेकर आए हैं कि आपको कौन सी बुक पढ़नी चाहिए और इसमें से आपका सिलेक्शन बिल्कुल पक्का है। दोस्तों, अगर आप भी उस बुक के बारे में जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखते रहिए। मेरा नाम राहुल और आप देख रहे हो ट्रेंड थिंग्स यूट्यूब चैनल। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आप देख पाओगे अग्रवाल एग्जाम कार्ड ने हमारे साथ ये बुक शेयर की है, जो कि है आरआरबी एनटीपीसी के लिए। इसमें आपकी जो ऑनलाइन परीक्षा होगी फर्स्ट स्टेज की, उसके लिए सिलेबस दिया गया है। साथ ही ये बुक किन किन के लिए है वो बताया गया है। एएसएन के लिए, जीजी के लिए, टीए के लिए, सीए के लिए, टीसी के लिए और सीसी के लिए और टीआर क्लर्क के लिए, यानी कि लोको पायलट, असिस्टेंट ड्राइवर, ग्रुप डी और रेलवे की जो भी अन्य परीक्षाएं हैं उनके लिए ये बुक उपयोगी है। यानी कि अगर आप रेलवे एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हो तो आप इस बुक को खरीद सकते हो। तो यहाँ पर इसमें क्या क्या बताया गया है, पाठ्यक्रम अनुसार संपूर्ण थ्योरी दी गई है और जितने भी आपके अध्याय हैं उनके अनुसार सामान्य अध्ययन भी दिया गया है, यानी कि वन लाइनर फॉर्मेट, यानी कि जिससे आप एक लाइन में उसको याद कर सकते हैं। साथ ही इसमें 1500 प्लस आपको परीक्षा उपयोगी प्रश्न दिए गए हैं और 4 माह का समसामयिकी दिया गया है, यानी कि नवंबर से फरवरी 2019 तक का इसमें आपको समसामयिकी मिल जाएगा। साथ ही इसमें आपको एक सोल्ड पेपर और एक प्रैक्टिस पेपर दिख जाएगा। साथ ही इसमें बताया गया है इस पुस्तक द्वारा ग्रुप सी के प्रैक्टिस सेट्स की ऑनलाइन प्रैक्टिस करें बिल्कुल फ्री, और इसके अंदर इसके बारे में बताया गया है कंफर्म। तो इस बुक में ऐसे आपको बताया गया है कि अगर आप इसकी ऑनलाइन तैयारी करना चाहते हो, यानी कि ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हो, तो आपको इस लिंक पर जाना है। आपको वहां पर ये कोर्स कोड डालना होगा। आप इस पेज को पढ़ लीजिएगा, आपको बिल्कुल आसानी से समझ आ जाएगा। यहाँ पर इन्होंने बताया है इस पुस्तक के अंदर आपको क्या क्या मिलने वाला है, यानी कि आपकी विषय सूची क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अध्याय दिया गया आपका यहाँ पर आरआरबी एनटीपीसी 4 अप्रैल 2016 प्रथम पाली हल प्रश्न पत्र, यानी कि आरआरबी एनटीपीसी का जो आपको 4 अप्रैल 2016 को एग्जाम हुआ था उसका सोल्ड पेपर दिखाया गया आपको। यहाँ पर पहले से लेकर 10वें पेज तक आप इसका सोल्ड पेपर देख पाओगे। तो यहाँ पर हम आपको दिखा भी देते हैं। इसमें आपके जो मैथ के क्वेश्चन थे उनको भी आपको व्याख्यात्मक रूप में दिखाया गया है, यानी कि उनको भी पूरा का पूरा सोल्व किया गया है कि इसका आंसर ये कैसे आया है। तो आपको इस बुक में ये खासियत बात देखने को मिल जाएगी। साथ ही आपको प्रैक्टिस सेट भी मिल जाएगा आगे। यहाँ पर आपके प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। आप इस प्रैक्टिस सेट को पढ़कर अपनी तैयारी जान सकते हो कि आपने कितनी तैयारी की है। साथ ही इसके आंसर भी इन्होंने दिखाए हुए हैं, तो आप एक बार अपना प्रैक्टिस सेट जरूर रिवाइज कीजिए। उसके बाद आपको समसामयिकी मिल जाती है, यानी कि इस बुक का जो फर्स्ट टॉपिक है वो है आपका समसामयिकी। तो यहाँ पर आप समसामयिकी देख सकते हैं। इसमें आपको चर्चित व्यक्तियों के नाम, पुरस्कार, यानी कि जो भी आपके समसामयिकी में आते हैं वो आपको इसमें मिल जाएंगे। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सामान्य ज्ञान आपको इसमें मिलने वाला है। सामान्य ज्ञान की यहाँ पर आपके 14 टॉपिक रहने वाले हैं। एक बार हम आपको टॉपिक भी बता देते हैं। मेन प्राचीन इतिहास मिल जाएगा, मध्यकालीन इतिहास, आधुनिक इतिहास, विश्व का इतिहास, कला एवं संस्कृति, भारत का भूगोल, विश्व का भूगोल, भारतीय राज्य व्यवस्था तथा संविधान, भारतीय अर्थव्यवस्था, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान और वनस्पति विज्ञान। विविध में आपको यहाँ पर दिखाया गया है कि कौन कौन से विविध है, यानी कि कौन कौन से और टॉपिक बच गए हैं। साथ ही जितने भी टॉपिक बताए उनके सामने बताया भी गया है कि इसमें आपको क्या क्या मिलने वाला है। अगला जो आपका सिलेबस रहेगा वो है गणित का। गणित में इन्होंने बताया है, गणित में लगभग 16 टॉपिक दिए गए हैं, जैसे संख्या पद्धति, सरलीकरण, दशमलव और भिन्न, लघुत्तम समाप्तवर्त्य, अनुपात, प्रतिशतता, औसत, मेंसुरेशन, समय और कार्य, समय और दूरी, साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज, लाभ और हानि, सामान्य बीजगणित, ज्यामिति, त्रिकोणमिति, प्रारंभिक सांख्यिकी, ये आपको मैथ में टॉपिक मिल जाएंगे। साथ ही तर्क शक्ति में आपको कौन कौन से टॉपिक मिलने वाले हैं वो आप यहाँ पर देख लीजिए। आपको यहाँ पर 22 टॉपिक देखने को मिल जाएंगे, जैसे सादृश्यता, वर्णानुक्रम, सांकेतिक भाषा, समानताएं, रक्त संबंध, विशेषणात्मक तर्क, गणितीय सक्रियाएं,
न्याय संगत पहेली, दिशा प्रशिक्षण, वेन आरेख, पासा, आंकड़ा, कथन एवं पूर्ण धारणाएं, निर्णायक क्षमता, आरेखों की व्याख्या, आकृति समरूपता, आकृति श्रृंखला, आकृति वर्गीकरण, आकृति को पूर्ण करना, सन्निहित आकृति। यानी कि आपको इसमें ये टॉपिक देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर इसमें जो कुछ भी टॉपिक दिए गए हैं उनको काफी अच्छी तरह से समझाया गया है। मैं इस बुक को कम से कम 2 से 3 दिन हो गए मेरे पास इस बुक को आए हुए। तो जहां तक मैंने इसमें देखा कि मुझे अभी तक कोई भी गलती नहीं मिली है, वरना अगर आप किसी मार्केट में जाते हो तो आपको बहुत सारी गलतियां भी मिल जाती है। और यहाँ पर आपको जितने भी प्रश्न दिखाए गए उनको फुल सोल्व किया गया है, यानी कि ये आंसर जो है वो कैसे आया है ये इसमें दिखाया गया है। ये भी काफी अच्छी बात लगी मुझे इस बुक की। और आप इस बुक को ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से। साथ ही हमने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप वहां से इस बुक को परचेज कर पाओगे। और इस बुक का प्राइस रखा गया है केवल 369 रुपए। और साथ ही आप इस बुक को कोड के द्वारा मंगा सकते हैं, यानी कि कैश ऑन डिलीवरी है। जब भी बुक आपके पास आएगी तभी आपको इसका पे करना होगा। दोस्तों यही जानकारी आपके साथ शेयर करनी थी कि हमने आरआरबी एनटीपीसी जो कि ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट पदों के लिए भर्ती आई थी, उसके लिए आपके लिए बुक मंगाई है। और आप इस बुक को कैसे बाय कर सकते हैं, क्या क्या इसमें दिया गया है। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मैं मिलता हूँ आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।